थी थी। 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 जो, लड़का कैसे तो जे जो लड़का है भाई साहब ये इसका नाम है हरमनजोत सिंह और जे इंग्लैंड से इनकी इंग्लैंड में डेथ हुई है तो ये तेईस साल का था और अकलौता बेटा था इनके फादर की पहले डेथ हो चुकी है तो इसकी माता कलबीर को ने हमारे साथ सफर किया था पहले जब उसने संपर्क किया तो उसने बोला कि मेरा बेटा बीमार हो गया हॉस्पिटल में है तो मेरे को पता नहीं है तो हमने कोशिश की तो जब पता किया जब हमारा संपर्क पूरा जुड़ा होता गवर्नमेंट के साथ ते तब तक को उसकी ना डेथ हो चुकी हॉस्पिटल में तो जो स्टूडेंट विजय पे गया था तो स्टूडेंट विजय पे डेढ़ साल पहले गया था कपूरथला में लखन का बड्डे पिंड है सुबानपुर से नडाले है और अकला कला कल्ला था अकलौता बेटा था और स्टडी विजे पे गया था तो ये काफी दुखदायक खबर है हमारी सरकार जो है सरदार भगवंत सिंह मान जी की जो सरकार है पंजाब में हम एनआरआईओ की पूरी हर पक्ष से मत करते हैं तो जे भी हम करते हैं क्योंकि एक तो मतलब घर वालों का एकलौता हीरा पुत्र जो है वो चला जाता है तो फिर उसकी बॉडी पे जो खर्चा आता है वो बहुत ज्यादा है जैसे जे ही होगी तो मेरा ख्याल एस्टिमेटेड दस लाख रुपया खर्च हो जाता जब कनेडा अमेरिका से कोई डेड बॉडी आती है सोलह सोलह सतारह सतारह लाख रुपया खर्च हो जाता तो हमारी कोशिश होती है कि किसी ना किसी तरह गवर्नमेंट को बोल के सेंट्रल गवर्नमेंट को बोल के जो वहां हमारा इंडियन काउंसलेट है इंडियन एम्बेसडर है उसको बोल के तो उसकी डेड बॉडी का खर्च जो बचा लिया जाए क्योंकि घरों के लिए विचारियों के लिए क्योंकि पहले ही जो बच्चा डेढ़ साल पहले गया था कर्जा चुक के स्टूडेंट वीजा लगा के इतने पैसे लगाए तो बाप तो है नहीं तो इसकी माँ जो है वो कहाँ से इतने पैसे लाते तो हमने जो कोशिश करके उसकी डेड बॉडी मंगाई है उसके लिए मैं एयरपोर्ट पे आया हूँ अभी दस मिनट के बाद उसकी डेड बॉडी हमें मिल जाएगी तो उसके, उसके गाँव में और कितना टाइम लगा इसकी को जो ए रूटीन का टाइम है ये जैसे हम अमेरिका कनेडा से मंगाते हैं तो दस से बीस दिन लग जाते हैं तो जब हम जौलपुर के किसी शहर से मंगाते हैं तो एक वीक से दो वीक लग जाते इसको भी इतना टाइम लग गया दो वीक के ने लग गया तो जब हम अरब कंट्रियों से मंगाते हैं तब भी मतलब जरा एक वीक से दो वीक लग जाते हैं सब टेक्निकल सो ये इतना टाइम तो उनका रूटीन का मैटर है जो वो पेपर वर्क करते हैं काफी इतना इजी काम नहीं है पर... नहीं इसकी डेथ जो है ना जो डॉक्टर ने हमें रिपोर्ट भेजी है उसने तो भेजा है कि इसका जो ब्रेन में सा जाता था वो इसका साथ हो गया इसका पोस्टमार्टम नहीं हुआ तो उसने बोला क्योंकि हॉस्पिटल में दाखिल था तो इसका पोस्टमार्टम नहीं हो पाया उसने बस यही लिखा है कि मेरे को तो रिपोर्ट भेजी उन्होंने क्योंकि इसके ब्रेन को जो मतलब ऑक्सीजन जाती थी वो रोगी उसका केस की डेथ होगी इंग्लैंड हाँ। इनको इंग्लैंड गए साल हुआ था तो जो स्टूडेंट बीजेपी गया था स्टडी वीजा लेके गया था लीगल नहीं, गर... नहीं कोई नहीं है गर्मी नहीं कमाने वाला तो कोई मत नहीं, मत कोई प्रुण नहीं प्रुण को नहीं क्या मत क्या करेंगे हमने तो जो मत करनी थी सरकार की तरफ से तो वो तो की है उनका खर्च बताया बच गया पर फिर भी उसकी माँ को पूछेंगे क्योंकि और भी उनको हल्प चाहिए तो हम करेंगे मत तो हम हर की करते हमारी ड्यूटी है पर यही बहुत बड़ी मत है जब हम किसी का मतलब डेड बॉडी मंगा देते हैं ਜਾ ਕਿਸੇ ਕੋ ਜੇਲ੍ਹ ਸੇ ਜਿਨਾ ਦਿਤਤੇ ਹੈ ਤੋ ਜੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਮਤ ਹੈ ਸਰ ਇਹ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਜੀ ਮਤ ਦੀ ਹੈ ਹਮ ਹਮ ਇਤਨੀ ਇਤਨੀ ਮਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਪਰ ਉਨਕੀ ਮੰਗ ਕੋ ਮਿਲenge ਜੇ ਉਨਕੋ ਲਗਾ ਕੇ ਕੋਈ ਔਰ ਮਤ ਚਾਹੀਏ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਤੋ ਵੋ ਵੀ ਹਮ ਕਰੇਗੇ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਮੈਂ ਹਾਂਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਲੱਗਦੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦੱਸੋ ਮੇਰਾ ਦੋਤਾ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਸਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਜੈਸਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਜੇ ਦਿੱਲੀ ਫੋਨ ਆਉਂਦਾ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਫੋਨ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਫੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਸ਼ੱਕ ਪਈ ਕੁਝ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮਾਲਕ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂਜੀ 7 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਤੇ ਕੁਝ ਖਰਚਾ ਖੁਰਚਾ ਮੰਗਿਆ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਤੋਂ ਕੁਝ ਉਹਨਾ ਬੋਲ ਕਬੂਲ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਵੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਮਾੜੀ ਜੀ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਕਿ ਉਹ ਹਸਪੀਟਲ ਆ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਨਹੀਂ ਸਰਕਾਰੋਂ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਜੀ ਬੋਡੀ ਲੈ ਆਂਦੇ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਨਵਾਰ ਕਰੋਗੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੋਡੀ ਲੈਣਾ ਖਰਚਾ ਬੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਖਰਚਾ ਬਹੁਤ ਹੈ ਜੀ ਕੀ ਕਰੀਏ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਆ ਉਹ ਸਲਾਈ ਕਰਕੇ ਘਰ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦੀ ਆ ਮਰਦੋ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਦੇਥ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮਦਦ ਦਿੱਤੀ ਬੋਡੀ ਦੇ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਵਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਆ ਇਹ ਨਾਲ ਦੇ ਜਰੀ ਬੋਡੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ